यहाँ पर आप देख सकते हो ताज़ी भिंडी खाने से दिमाग तेज होता है। ये देखो गाइस हम खा रहे हैं भिंडी। ये देखो इस तरह खाना चाहिए तोड़कर, फिर तोड़कर खा रहे हैं इस तरह। ऐसा खाना चाहिए भिंडी ताज़ी, बहुत आनंद आता है ताज़ी भिंडी खाने में। इस तरह है। तो आप भी खाते हो ताज़ी भिंडी, कच्ची भिंडी तोड़ कर? कमेंट में जरूर बताओ। मिलते हैं किसी ने।